أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے آپ صافی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ادھر ہمارے پاس آئے اور یہ ہماری آواز لوگوں تک پہنچے آپ لوگوں کو تو پتہ ہے کہ قلعہ عبداللہ کوئٹہ چمن شاہراہ پر تقریباً 20 دن سے کچھ لوگ پریس کانفرنس کر رہے ہیں کچھ گاڑیاں لے رہے ہیں کچھ کہتا ہے کہ بتا لے رہے ہیں کچھ کہتا ہے کہ ہم بتے کے خلاف ہے یہ ڈرامہ چل رہا ہے اس ڈرامے میں میرا نام سردار جیلانی خان غبیزئی ہے اور وہ میرا نام لے رہا ہے کہ سردار جیلانی خان غبیزئی جو ہے وہ قلعہ عبداللہ کے مقام پر بتا لے رہا ہے ہم نے نہ کسی سے بتا لیا ہوا ہے نہ ہم بتے کے لیے ادھر قلعہ عبداللہ میں رہتے ہیں کیونکہ ہمارے گھر ہے ہمارا شہر ہے اصل بات یہ ہے کہ یہ ایسی ٹرک یونین ہے ایسی ٹرک یونین ہے جو ایسی گاڑیاں ہیں اس میں فروٹ جا رہا ہے اس لوگوں نے اپنا ایک وہ یونین بنا دیا اور یونین میں ایک دفتر کوئٹہ میں ہے دوسرا دفتر یارو میں ہے تیسرا دفتر قلعہ عبداللہ میں ہے اور چارواں دفتر چمن کشتم میں ہے یہ یونین کس بنیاد پہ بن گئے پہلے میں یہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں یہ یونین اس بنیاد پہ بن گئے کہ مثال ایک بندے کا 10 گاڑی ہے ایک بندے کا 20 گاڑی ہے ایک بندے کا ایک گاڑی ہے اور اس گاڑیوں میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ 4 ایک گاڑی میں شریک ہیں جب فرض کہ میرا 50 گاڑی ہے میرے گاڑی کو کرایہ بھی پورا مل رہا ہے اور لوڈ بھی موجود ہے میرے گاڑیوں کے لیے فوراً اور جس بندہ کا ایک گاڑی ہے وہ غریب کھڑا ہے اس کو کوئی لوڈ نہیں دے رہا ہے بعد میں جب گاڑیاں ختم ہو گئی تو ہمارے گاڑی کو وہ کوٹی والا جو ہے وہ 3 لاکھ روپے کرایہ دیتا ہے اسلام آباد یا کراچی یا لاہور یا ملتان اور جب غریب کا گاڑی کھڑا ہے اس کو کہتا ہے کہ بھائی آپ کو 2 لاکھ روپے دیتا ہوں لوڈ کروا رہا ہے یا لوڈ نہیں کروایا بس چلے جاؤ وہ غریب تو مجبور ہے اس نے گاڑی قسطوں پہ لیا ہوا ہے پھر 4 بندے ایک گاڑی میں شریک ہے 4 گھر اس گاڑی کے پیچھے 4 گھر اس گاڑی میں کہ کمانے کے لیے اور اپنا روزی کمانے کے لیے 4 گھر اس کے پیچھے لگا ہوا ہے تو یہ یونین یہ غریب لوگ آ گئے ہمارے پاس پھر ہم اس کے ساتھ کوئٹہ آ گئے کوئٹہ میں سب جو اے سی ٹرالر ہے سب کو اکٹھا کیا ہے پھر سب سے بات کیا ہوا ہے اس کا صدر جو ہے وہ حاجی فتح خانہ کا ہے وہ بہت بڑا بزنس مین ہے تقریباً اس وقت اس کی 100 گاڑیاں چل رہے ہیں تو پھر میں نے حاجی فتح خانہ کا سے بات کیا ہوا ہے کہ حاجی صاحب یہ غریبوں کا کیا کریں گے تو حاجی صاحب نے یہ کہا کہ اس کو ہم لوگ اپنا یونین بنائیں گے یونین کے طریقے سے چلیں گے تو یونین بنایا ہر گاڑی کو اپنا نمبر دیتا تھا کہ وہ کوئٹہ میں آ جائے چاہے میری 50 گاڑی ہو آپ کی ایک گاڑی ہو آپ کی ایک گاڑی میری 50 گاڑیوں سے پہلے آیا پہلے آپ کا نمبر ادھر لکھ دیتا ہے جب ادھر سے لوڈ مل جاتا ہے تو تمہارا ایک گاڑی جائے گا میرا 20 گاڑی جو ہے 50 گاڑی جو ہے وہ کڑی ہے اس گاڑیوں پر حاجی فتح خانہ کا نے 500 روپے رکھ دیا یہ ہے وہ بتا جس کے پیچھے لوگ لگا ہوا ہے کہ 12,000 لے رہے 13,000 لے رہے وہ لے رہے یہ لے رہے 500 روپے پی گاڑی پہ رکھ دیا کیونکہ وہ اس لیے کہ کوئٹہ میں بھی دفتر ہے منشی ہے سب کچھ ہے ڈرائیور حضرات آتا ہے کھانا پینا سب کچھ اور یارو میں بھی 4-5 بندے جو ہے وہ کھڑے ہیں منشی ہے مطلب غیرہ وغیرہ اسی طرح قلعہ عبداللہ میں بھی ہے اسی طرح چمن میں بھی ہے اس لوگوں کو یہ 500 روپے دے رہا تھا میرا اس سے کوئی لین دین نہیں تھا اگر
मैं आप मीडिया वालों को कहता हूँ कि आप लोग जाए जरगंजी में, आप लोग पूछे कि जिलानी खान गबीज़ई जो किला अब्दुल्ला में खड़ा है, लोग इसके पीछे बातें कर रहे हैं, किस से 100 रुपये लिया हुआ है? 9,000-10,000 तो दूर की बात है, 100 रुपये का सबूत था तो मैं ये पगड़ी नहीं बांधता हूँ, क्योंकि मैं एक कबायली सरदार हूँ। पाकिस्तान की गवर्नमेंट में मेरे सरदारी का इजाजिया तनख्वाह भी है, मैं ऐसा नहीं हूँ कि मैं अभी नया सरदार बना हुआ हूँ, मैं मेरा सब कुछ मौजूद है पाकिस्तान की गवर्नमेंट में। पहले जो बंदा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, जो बंदा हड़ताल की कॉल दे रहा है, जो कल हड़ताल की कॉल दिया हुआ है, उससे आप लोग पूछे सरकार मेहरबानी करके मैं ज़िला किला अब्दुल्ला, ज़िला चमन की DCO साहब से गुजारिश करता हूँ, हमारे क्वेटा डिवीज़न के कमिश्नर साहब से गुजारिश करता हूँ, चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी सब से, वज़ीर आला से मैं गुजारिश करता हूँ, वज़ीर दाखिला से, कि ये बंदा जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, इससे पूछे कि तुम्हारा इस गाड़ियों में एक गाड़ी है क्या? तुम इस यूनियन का रुकन है क्या? तुम्हारे पास कोई बंदा आया हुआ है कि मेरे साथ ये जुल्म हो रहा है? या आप एक साजिश के तहत लगा हुआ है, लोगों को बदनाम कर रहा है? ये कबायली इलाका है, ये कबायली वतन है, इधर हर बात का पूछना है कि भाई आपने क्यों ये बात मेरे पीछे किया हुआ है, मसला क्या था, तो आपको तकलीफ क्या था? और फिर जंगल में कुछ लोग खड़े हैं, जंगल में जो लोग खड़े हैं वो भी इसी गाड़ियों से पैसे ले रहे हैं। जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, ये बंदा खुद चमून में 5,500 रुपये ले रहा है पी गाड़ी से, ये मैं सबूत पेश कर रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, न किसी के पीछे प्रोपेगंडा कर रहा हूँ, मैं सबूत पेश करता हूँ कि 5,500 रुपये आपने फलाना गाड़ी से लिया हुआ है। क्यों ले रहा है, क्या तकलीफ है आपको? तो फिर इसमें ये यूनियन तो इस तरीके से बना हुआ, फिर जब हमारा कौमी शाहरा कल बंद हो जाएगा, हमारे कौमी ख़जाने को 1 दिन में 1 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंच रहा है, क्योंकि ये पूरा सिस्टम जाम होगा। आप चमून सिस्टम में जाए कि दिन में कितने क्लियरिंग होता है, ये हमारा कौमी ख़जाने का नुकसान। नंबर 2, जब रोड बन जाए अंगूर बंद हो जाए, तो इस महंगाई के दौर में हमारे चमून के सिस्टम में 2,000 मजदूर काम कर रहा है, इस सब का रोजी बंद हो गए, 2,000 मजदूर वो उतार दो ऊपर कर दो, लोडिंग कर रहा है, 2,000 बंदे सिस्टम में काम कर रहा है, इस पे रोजी बंद हो गए। तीसरा, हमारे चमून के जो कोठीदार लोग हैं उसका 1 करोड़ रुपए डूब हो जाते हैं। किस वजह से डूब हो जाते हैं? ये हर किसी ने अफगानिस्तान कंदहार में हर किसी ने ठेकेदार को, बाग के मालिक को 1 करोड़ रुपए दिया हुआ है कि आप जब कंदहार से माल लोड कर रहे हैं वो मेरी कोठी पे लोड कर दो, क्योंकि वो उससे कमीशन ले रहा है। ये हमारे कोठी वाले जो है, ये गरीब लोग गर्क हो जाएंगे, इसकी 1 करोड़ रुपए हड़प हो जाएगा। इस शाहरा को बंद करने से और यही शाहरा पे बत्ता लेने से। 4, जब हमारे ट्रक वाले हैं उसकी भी नुकसान हो रहा है। इसमें जो कमजोर ट्रक है वो 2 करोड़ से आगे है, क्योंकि मैं 2-3 करोड़ पे एक ट्रक लेता हूँ, तो मैं ये उम्मीद करता हूँ कि महीने में मुझे 2-3 लाख तो बचत मिलेगा। जब हर जगह हमारा गाड़ी खड़ी है, हर जगह लोग मुझसे पैसे मांग रहा है,
तो फिर मेरा क्या होगा? और तकरीबन हर ट्रक में 3 मजदूर हैं, क्योंकि 2 ड्राइवर है, 1 कलेक्टर है। ये हो गए तकरीबन मेरे हिसाब से 1500 बंदे। ये 1500 भी बेरोजगार हो जाएंगे इस महंगाई की दौर में। ये सब गरीबों के साथ जुल्म हो रहा है, ये अमीरों के साथ नहीं हो रहा है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट का कोई सुनता भी नहीं है। और इसके बात यह है कि जब हमारे हमसाया मुल्क अफगानिस्तान से ये अंगूर, सेब वगैरह वगैरह आ रहा है, हम सबको पता है कि 40 साल पूरा हो गए ये इंकलाब शुरू है। 40 साल में इस लोगों ने अपने खून पसीने से तरह की तरह इंकलाबों में ये अपना बागात कुछ पाला रखा है, और उसका 12 महीने का रिस्क यही है कि वो इसके लिए बैठा हुआ है कि मेरा अंगूर का फसल जब आ जाए, वो हम लोग बेच देवे, तो ये मेरा सालाना खर्चा है। उस गरीबों का बेड़ा गर्क हो गया, क्योंकि उसका अंगूर 3 दिन तो बॉर्डर पे क्रॉस नहीं होता है। जब बॉर्डर पे क्रॉस हो गए, 2 दिन किस्टम में कड़े, जब किस्टम से निकल के रास्ते में हम कड़ाए, हम उसको कड़े कर देंगे, तो इस गरीबों का अंगूर खराब हो रहा है। हमारे चमन और किला अब्दुल्ला जो है ये इस मुश्किलात से दुचार है। हर कोई कहता है, पश्तो में एक मिसाल है, वो कहता है कि हर कोई कहता है कि मेरे अबू जोट नहीं बोल रहा है, तो आखिर किसकी अबू जोट बोल रहा है? ये सब जो कड़ी है, जब ये दो लोगों ने ये ड्रामा बनाया हुआ है, इसके पीछे कुछ और सियासी लोग भी है। नाम तो सबको पता है, नाम लेने का क्या फायदा है कि हम इसका नाम लेवे या न लेवे, मेरे लिए मुश्किल नहीं है। किसका? आज सियासी लोग तो है उसके पीछे, ये सियासी गेम शुरू हुआ है। ये बस हमको पता नहीं है कि ये क्या हो रहा है इस गरीबों के साथ। तो ये इतवार से पहले हफ्ते के दिन हम कमिश्नर साहब के पास गए, फिर हमने कमिश्नर साहब को 500 गाड़ियों का नंबर और उसकी मालिक का नाम और फोन नंबर मैंने दिया कि ये यूनियन बना हुआ है। कमिश्नर साहब को मैंने ये कागजात सब दिया हुआ है, पूरा फैल। मैंने कहा था कि सर मैं अभी आपसे जा रहा हूँ, ये फैल आप अपने पास रखो, जिस नंबर से आप राबिता कर रहे हैं उस नंबर से राबिता कर लो कि किला अब्दुल्ला में आपसे बता लेता है या नहीं लेता है। अगर किसी ने कहा कि लेता है तो बराए करम कमिश्नर साहब ये मेरा फोन नंबर है, मुझे फोन कर दे, मुझे इधर बुला दे, आप अपने कलम पे सजा लिखो, मुझे कबूल है, मैं काट रहा हूं, मगर मैं नाजायज किसी के साथ नहीं कर रहा हूं। अभी भी ट्रक वालों का अग्रीमेंट पड़ा है कि उसने अग्रीमेंट अपने दरमियान भी किया हुआ है, और ये हमारे 2 बंदों के दरमियान भी हुआ है, मगर लोग मेरा नाम ले रहे हैं। मेरा कुछ भी नहीं है, न मैं रोड पे खड़ा हूँ, न मेरे बैठा रोड पे खड़ी है, न मेरे ख़ानदान से कोई बंदा रोड पे खड़ी है। माइदा अजितोर और अजदाऊद और यूनियन का हुआ है 500 रुपये, वो ये सब दफ्तरों का खर्चा है। नहीं, ट्रक नहीं, जो ट्रक आ गए क्या 500 रुपये का फेरा देता है या महीने बाद लेता है? नहीं, 500 रुपये जो है वो जब आजारगंजी आ जाए, आजारगंजी में अपना नंबर लिख देता है, जब इसने अपना नंबर लिख दिया तो 500 रुपये मुंशी को देता है। रास्ते पे इससे कोई भी नहीं ले रहा है। आप भी समझे, ये कह रहे हैं कि ये जो 500 रुपये जी हर माह वसूल होता है, या ट्रक जब लोड या
या ये इस तरह है, ये इस तरह है, ये इस तरह है, ये हर गाड़ी जब आ गए इसने अपना नंबर लिख दिया, 500 रुपये जमा किया, वो गया चमोल, लोड हो गए, इस्लामाबाद में खाली हो गए, फिर वापस आ गए तो गाड़ियों की सिलसिला तो शुरू है नंबर, फिर वो आ जाएंगे अपना नंबर लिख देंगे, फिर 500 रुपये जमा कर रहा है, ये टोटल 400-500 गाड़ियाँ आगे नहीं है, टोटल ये चिपतान में भी चल रहा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ चमुन पे चल रहा है। जी हड़ताल किसके कहने पे हो रहा है? हड़ताल जो है ये जो रोड पे बैठे हुए ये हर रोज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है कि हम लोगों से लोग बता ले रहे हैं, मगर वो खुद 5,500 रुपये ले रहा है, वो खुद वही बंदा हड़ताल कर रहा है कि उसका दूसरा जो साथी था ये सब मिले हुए थे कि ये जो है ये इसको ख़त्म कर देंगे, क्योंकि वजह ये है कि अभी गाड़ी वाले से ये 500 रुपये बताए, गाड़ी वाले से सर एक बात जब गाड़ी चमुन में जाए किश्तम में सबसे पहले 25,000 रुपये कोठी वाला ले रहा है, क्यों ले रहा है, किस कानून के तहत ले रहा है, ये 500 रुपये बताए ठीक है चलो खैर ये बताए ये तो ख़त्म हो जाएगा मसला नहीं है, मगर जब आप किश्तम में 25,000 रुपये ले रहा है किस चीज़ के लिए ले रहा है, सिर्फ इसलिए ले रहा है कि मैं आपको लोड दे रहा हूँ आप पहले 25,000 जमा कर दें। हाजी साहब किलाबुल्ला डिस्ट्रिक्ट में 8 से 10 लोग हैं जो जिसने किलाबुल्ला डिस्ट्रिक्ट को पूरा अमल बनाया हुआ है तो सब गुजर सकता है आसानी से, सब जो भी इस रोड से गुजरता है उसको कोई ना कोई शिकायत होता है क्या हो रही गाड़ी क्या हो रहा है। जी जी किलाबुल्ला की ये 10 लोग मिल बैठ करके क्यों इस मसलों का हल नहीं निकलते हैं वहाँ पे किलाबुल्ला में, वो कुछ दो चार मुस्लिम मिला करके कुछ दो चार और खान मिला करके बैठ के इस मसले का हल निकाल। बात यह है कि किला अब्दुल्ला में जो बदअमनी है उसका मेन वजह यह है कि किला अब्दुल्ला में मुख्तलिफ कबीलों की दुश्मनियाँ है, एक दूसरे को नहीं कह सकता है कि आप क्या कर रहे हैं, फिर किला अब्दुल्ला के सब बड़े जो है वो सब इसमें मसरूफ है, तोड़ने वाला बहुत है जोड़ने वाला एक नहीं है। अभी हमारे किला अब्दुल्ला में आप जाए अभी तो सरदार भी बहुत हो गए, खान मलिक भी बहुत हो गए, पता नहीं है कि ये कहाँ कहाँ से आ गए, वो जो ख़ानदानी लोग हैं वो तो हम लोगों को पता है, इलाके का हर किसी को पता है। किला अब्दुल्ला में सबसे बड़ा बीमारी आवाम में है, आम आवाम है, जब कोई बंदा जितना जालिम हो जितना भी कातिल हो सब लोग उसकी तरफ रुख कर रहा है, उसकी तरफ रुख कर रहा है, दो ईद में उसके पास मुबारकी के लिए जा रहा है और उससे अब कोई काम पड़ जाए उसके पास जा रहा है कि मेरा ये काम करवाओ। जो अच्छे लोग हैं उसके साथ एक बंदा भी नहीं है, एक बंदा भी नहीं है, ना हम लोग किसी से पैसे ले रहे हैं ना हम किसी को पैसे दे रहे हैं, ये 500 रुपये जो है ये इधर जमा हो रहा है, आप लोग जाए पूछे अगर किसी ने मेरा नाम लिया कि मेरे साथ ये जुल्म कर रहा है। किला अब्दुल्ला में तो सिर्फ हम अकेले नहीं रहते, बहुत कबीले बात यह है कि ये जो बंदे बैठे हुए हड़ताल के लिए, मैं ये आपको कहता हूँ कि आप इस हड़ताल में जाए कि इसमें रेलवे का रिटायर मुलाजमीन कितना कड़ा है, इसने कबीले का शक्ल दिया हुआ है, ट्रांसपोर्ट उसके पास नहीं है न ट्रांसपोर्ट उसके साथ है, ट्रांसपोर्ट न उसके साथ है न ट्रांसपोर्ट उसके पास, ट्रांसपोर्ट वाले जा रहा है, इसने कबीले का शक्ल दिया हुआ है,
इस वजह से ये लोग हड़ताल कर रहे हैं, मगर मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ कि ये हड़ताल ख़त्म कर दे। आ जाओ मेरे सामने बैठो कि मैंने किस किस से पैसे लिया हुआ है, सबूत पेश करे। मैं भी सबूत पेश कर रहा हूँ कि आपने लिया, आपने लिया, आपने लिया, क्यों लिया, मेरे खिलाफ सबूत पेश कर ले। मैं 400-500 गाड़ियों का नंबर आप लोगों को देता हूँ, हर गाड़ी का मालिक और उसकी गाड़ी का नंबर आप साफी हजरात खुद उसे अपने जरिए से पूछे कि खिलाफला में तुम लोगों से पैसे ले रहा है या नहीं ले रहा है। बात यह है सर, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। हमारा इंतजामिया जो है वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, वो हर कोई अपने अपने यूनियन पे खड़ा है, अपना अपना हिसाब ले रहा है। जब फासबा चोर हो जाए तो पीछे वालों का क्या हाल होगा। बात यह है कि हमारे लिवीज लाखों रुपए हमारे डिप्टी कमिश्नरों को दे रहे हैं, जिला किलाबला और जिला चमून का, ये भी मैं सबूत पेश कर रहा हूँ कि फलाना चौकी मुझे दे दो, फलाना चौकी मुझे दे दो। कमिश्नर ने आर्डर किया था पहले कि चौकियाँ सब ख़त्म कर दो। अब आ जाए, मैं किला अब्दुल्ला रोड में न किसी से डरता हूँ न किसी से, चूप के मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कितने चौकी है। और हर चौकी पे आप खड़ा हो जाए कि उस पे कोई ट्रक आ जाए, कोई सवारी गाड़ी आ जाए, कि वो किस किस जरिए से पैसे ले रहा है इस लोगों से। वो खुद इस मसले में मसरूफ है, अगर वो खुद ये काम कर रहा है तो मुझे ये नहीं कह सकता कि आप ये मत करवाओ, क्योंकि हम और वो एक है। ऐसे मिसाल एक घर एक चारदीवाली में रहता है, तो चारदीवाली के अंदर जब बड़ा गलती कर रहा है तो छोटा तो ज़रूर कर रहा है। असल मसला ये है।